Sri Sukandar Shekhar Rai Ji. Thank you, Vice Chairman, sir. Sir, India's economy moves mainly on four wheels. That is government spending, consumption, export and private investment. But this budget focuses only on the first two because export have lost momentum. Even the FM has mentioned this, but nothing has been said as to how this declining export situation can be combated. And the windfall from oil has gone into refurbishing the government finances, and good times may end if crude prices keep inching up. India's companies, even the cash rich, they are not investing here or abroad. Bank credit uptake is at its lowest in decades. And nothing has been said about the mounting NPS over the years. And who are the big fishes who have eaten up the public money through the banks? Sir, this budget speech of the Honorable Finance Minister is full of assurances, rhetorics, and some jugglery of figures. First of all, I would like to move to para 4 of the budget speech. Here the Honorable Finance Minister has assured that we shall continue to undertake many more measures to ensure that the fruits of growth reach the farmers, the workers, the poor, the scheduled caste, scheduled tribe, women, etc. Now, sir, this story of growth, we are tired of listening. Because, as per the World Bank report published in October 2016, a few months back, India accounts for 1 in 3 of the people living below the international poverty line. And that way, India is having the highest number of poorest people in the world, among all the countries in the world. Secondly, India's 224 million people who live below the poverty line. Second is Nigeria, 86 million among the world's poor population. So within our reach, there is another country, Nigeria. Nigeria is also having only 86 million compared to India's 224 million BPL. Sir, 800 million Indians live on less than $1.90 a day. What a shame. We are talking about growth rate, etc. Sir, according to human development indicators in India, the country's wealth has increased. The country's wealth has increased, no doubt. In the last 2.5 decades, more than 3 times, from 75 trillion rupees to 224 trillion rupees. And the irony of fate is that more than 60% of this increase in wealth has gone only to the top 1% of the Indians. In other words, 1% of our population has grabbed 90 trillion rupees in terms of country's increase in wealth. This is the story of growth. And here is a reflection of that story in the budget speech of the Honorable Finance Minister, that we are committed for the increase of the growth, etc., etc., for the poor people, scheduled caste, scheduled tribe, backward, women, youth, etc., etc., etc. If the growth rate does not reflect on the financial conditions of the poorest of the poor people or the poorer section of the people, then this growth rate shall continue to be a myth, according to me. I may be excused to say so. So now, turn to
Para 7 of the budget speech. Here, again, the Honorable Finance Minister has claimed, and rightly claimed, that the foreign direct investment has increased by 36%. Foreign direct investment has increased by 36%. But is very important. But there is no mention about how much FII is going back from the share market. I have a figure, sir. I would like to place before you that FIIs, they are consistently selling in both the equity and fixed income markets since November 8. Kindly remember the date, November 8. Since November 8, the FIIs are consistently selling in both the equity and fixed income market, and the net outflow of this 42,000 crore in debt market and 28,000 crores in equity market as on 23rd of January 2017. Therefore, since November 8, 2006 till 23rd of January 2017, 70,000 crore has already gone out. Finance Minister has not cared to speak a single word on this and why this has happened and what is the policy of the government to combat such situation in future too. Sir, kindly move to para 11. Everybody has spoken. And this will be continued in all the public speeches. It is being continued in the 5 states where the elections are being held, and thereafter also this will be referred again and again. Demonetization. Demonetization. Sir, mere vichar se, ye bhi ek jumla hai. Ye bhi ek jumla hai, wo jo 5 rajyon mein chunav hone wala tha, hone ab ho raha hai, November mein ye socha gaya, ki 5 rajyon mein chunav hone wala hai, तो हमको तो पकड़ेगा भाई, तुम बाहर से कालाधन वापस लेने का जो आश्वासन दिया था क्या हुआ? हमारा खाते में 15 लाख जमा करने का आश्वासन दिया था, वो क्या हुआ? जनता को हम क्या जवाब देंगे? ऐसा कुछ कदम उठाया जाए ताकि कुछ आंधी पैदा किया जाए और चुनाव बीत जाने का बाद हम फिर अपना गीत संगीत गाते रहेंगे और बोलेंगे वो तो चुनावी जुमला था। तो यही मेरे विचार से यही एक कारण था कि उस समय अचानक ये कर दिया। तो हमारे नेत्री सुश्री ममता बनर्जी ने पहले लीडर हिंदुस्तान में जिन्होंने इसके खिलाफ बयान दिया। फिर बाद में दूसरे राजनीतिक दल की नेताओं ने बयान दिया। तो हम पर इल्जाम लगाया गया कि ये लोग तैयार नहीं थे, ये लोग तैयार नहीं थे इसलिए लोग डर गए। इसका मतलब मैं विस्तार से नहीं बोलना चाहता हूं, ये सदन है, अपर हाउस है, लेकिन सबको ही समझता है कि प्रधानमंत्री जी भी बोला कि ये लोग तैयार नहीं थे। इसका और भी एक अर्थ निकलता है, इसका मतलब सत्ताधारी दल तैयार थे, ये लोग तैयार थे, ये लोग जानते थे क्या होने वाला है और तैयार थे और जानते थे, इसलिए कलकत्ता के बैंक में पैसा जमा हुआ एक रात में हजारों करोड़ रुपया, और बंगाल में, उड़ीसा में, राजस्थान में, बिहार में सैकड़ों एकड़ जमीन खरीदा गया पहले से ही कैश में। तो ये तैयार थे, ये लोग का जानकारी था ये होने वाला है, इसलिए काला धन जितने इनके पास थे सब सफेद हो गया, सब सफेद हो गया। और जब तक ये सत्ता में रहेंगे ना तो कोई ईडी, ना कोई सीडी, ना कोई सीबीआई, ना कोई एसएफआई, देखिए ये कोई छानबीन नहीं करेगा, कुछ नहीं करेगा, ये सब जानते हैं। दूसरे लोगों के पीछे लगा देंगे, चलो इसको पीछे लगा दो, उसको पीछे लगा दो,
डेरेक साहब ज्यादा बोल रहे हैं, इसको डेरेक साहब को थोड़ा उसको कंठरोध करना है, उसको पीछे केस दे दो, उसको जेल में भेज दो। ऐसा चल रहा है सर। मैं उस पर नहीं, मैं उस पर नहीं, मैं गवर्नमेंट का प्रेस रिलीज जो निकाला था उस दिन 8 नवंबर और गवर्नमेंट नोटिफिकेशन 8 नवंबर, दोनों मैं मेरे पास है, सब देखे हैं शायद। मैं 2 लाइन पढ़ना चाहता हूं। With a view to curbing financing of terrorism through the proceeds of fake Indian currency notes and use of such funds for subversive activities such as espionage, smuggling of arms, drugs and other contrabands into India and for eliminating black money which cast a long shadow of parallel economy on our real economy, it has been decided to cancel the legal tender character of the high denomination notes. Etc. Etc. This is the objective of the government notification for demonetization. Some people say demonization. I don't say. Demonetization, these are the 4 or 5 objectives. Black money comes at the last. The first one, use of funds for subversive activities, such as, my question is, after 90 days of the declaration of the demonetization, how much fake currencies have been seized? How much black money has been recovered? To what extent the subversive activities have been curbed? Why there is no mention in the presidential speech or the budget speech or by any statement of the government so far? This house wants to know. The nation wants to know. Teen mahina se jyada Qatar mein khade hain. Arnab Goswami ko vidai ho gaya. 3 mahine se jyada samay tak Hindustan ki sare janta bank aur ATM ki qataron ke samne khade rahe is umeed par, आज जो हम कष्ट कर रहे हैं, शायद प्रधानमंत्री जी जो बोला, सरकार ने जो बोला, कालाधन, सारे कालाधन जब्त हो जाएगा हिंदुस्तान में, उस हिंदुस्तान में हरियाली छा जाएगी, इस आशा में हमारे जनता 3 महीना कष्ट किया। अब उस जनता के सामने सरकार का कोई जवाब नहीं है। आज तक सरकार ने कोई आंकड़े नहीं दिया उस जनता के सामने। सरकार ने आज तक एक शब्द भी नहीं बोला, एक लफ्ज भी नहीं बोला कि कितने पैसा बड़ा कालाधन बरामद हुआ। अरे कैसे कालाधन बरामद होगा, ये तो जुमला है ना। मैं तो पहले बोल चुका हूं कि ये जुमला है। अगर जुमला नहीं होता तो आप जब बोला कि हम विदेश में इतना कालाधन हम लाएंगे, ये करेंगे, उस दिन परसों रोज हमारे वित्त मंत्री जी एक सवाल के जवाब में बोल रहे थे, हमने एग्रीमेंट किया है सिंगापुर से, हमने एग्रीमेंट किया है मॉरिशस से और न जाने कितने सारे देशों से। वो एग्रीमेंट होगा जैसे एमओयू होता है, टॉन एमओयू होता है साल भर, और कितना इन्वेस्टमेंट होता है वास्तव में वो हम जानते हैं। वैसा ही सिग्नेचर हो रहा है, एग्रीमेंट हो रहा है, कब से हो रहा है। जैसे वित्त मंत्री जी ने बताया तो सुन के लगा कि अभी ये सरकार आने का बात शुरू हुआ है, ऐसा नहीं है। ऐसा एग्रीमेंट हमारे कई देशों से पहले से ही है, 70 से ज्यादा देशों से हमारा साथ एग्रीमेंट है कि काला धन के बारे में सारे इंफॉर्मेशन देगा हमको स्विट्जरलैंड। स्विस बैंक तो सबसे ज्यादा चर्चित है। हम जब छोटे थे उस समय समय सुनता था स्विस बैंक में काला धन जमा करते हैं हिंदुस्तान के कुछ लोग। आज मैं बुरा हो गया, अभी भी सुन रहा हूं कि स्विस बैंक में, हाँ बुरा हो गया, 50 साल मैंने राजनीति में बीत चुका। सुनिए लेकिन नौजवान गए। थैंक यू सर, आप नौजवान गए।
सकते हैं. यू कांट क्वेश्चन द रूलिंग ऑफ द चेयर. या या रूलिंग ऑफ द चेयर इज यू आर यंग. या आई बाउ डाउन बिफोर यू सर. नाउ द क्वेश्चन इज, ये स्विस बैंक का चर्चा पहले शुरू हुआ. बहुत दिनों से हम सुन रहे हैं स्विस बैंक. लिस्ट भी निकला, कोई विकिलीक्स निकाला, अब सब चुप हो गए, शांत हो गए. कोई स्विस बैंक का नारा नहीं लगाते हैं. जब उधार बैठते थे हर रोज नारा लगाते थे, और आजकल चुप हो गए. क्यों चुप हो गए? स्विस बैंक के साथ हमारा डीटीए ट्रीटी साइन हुआ था अक्टूबर 2011 में, जबकि कांग्रेस सत्ता में थे, ये लोग नहीं थे. 2011 अक्टूबर महीना में स्विस बैंक के साथ हमारा डीटीए ट्रीटी हुआ. अब ये लोग तो संत है, आश्रम से आए हुए हैं सब लोग. ये संत लोग ढाई साल क्या कर रहे हैं? स्विट्जरलैंड से इंफॉर्मेशन लाके सबको क्यों नहीं पकड़ाया? ये सवाल आज पैदा होती है कि संतों का सरकार है तो. ये भी जुमला है, पनामा पेपर्स में बहुत रिपोर्ट आया उसका. पहले 2012 साल में इन फरवरी 2012 सीबीआई डायरेक्टर, नो लेस देन ए पर्सन लाइक सीबीआई डायरेक्टर, ही सेड दैट 500 बिलियन यूएस डॉलर फंड्स ऑफ इंडियंस स्टैश्ड आउटसाइड द कंट्री एंड स्टोर्ड इन डिफरेंट टैक्स हेवन. एंड द एक्सपर्ट से मेजर पोर्शन ऑफ द मनी हैज बीन लॉन्डर्ड बैक इन टू इंडिया थ्रू फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स. एफडीआई बढ़ रहा है. और ये टैक्स हेवन्स कहां कहां पे है सब जानते हैं, लेकिन पानामा का नाम हमने सुना था नहीं. पानामा एक सिगरेट का नाम था, जो हम लोग कॉलेज में सिगरेट पीते थे उस समय हम पानामा पीते थे. सॉरी, आई शुड नॉट टेल दैट. स्मोकिंग शुड नॉट इंजुरियस टू हेल्थ. आई करेक्ट माई सेल्फ. एंड दैट शुड बी एक्सपांस्ड. That should be expunged. The cigarette portion, cigarette portion no. should be expunged. No, that injurious to health should be there. cigarette smoking injurious to health should I be stand, there. I stand corrected. Yeah. Now, Panama Island, a picturesque island, sir. Beautiful island. Lekin, Hindustan ki bahut sare mannavar इन लोगों का पैसा वहां पे जमा हुआ है. और ये जब निकाला गया, ये जब अखबार में आया, इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी जो है, वो जो कंसोर्सियम ऑफ जर्नलिस्ट जो है, उन्होंने निकाला. और उससे पता चलता है कि उसमें 11.5 मिलियन डॉक्यूमेंट्स उन्होंने निकाला. 11.5 मिलियन डॉक्यूमेंट्स. और देखा जाता है कि उसमें 500 इंडियन नेशनल्स का नाम है जो फर्जी अकाउंट खोल के वहां पैसा जमा किया. और उसमें हमारे बंगाल की बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट का भी नाम है. मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं, लेकिन अब अगर मैं गलत बोल दिया मुझे शास्ति सजा दीजिएगा. उसमें बंगाल की बीजेपी का वाइस प्रेसिडेंट का भी नाम है. मुझे मालूम नहीं है वो लीगल रूट से गया कि इलीगल रूट से गया, तो सरकार के काम है, छानबीन करेगा, देखेगा. रमेश जी कुछ बोला, मैं नहीं बोल रहा हूं, रमेश जी बोल रहा है. तो ऐसे बहुत सारे आदमी का नाम है. क्या हुआ? क्यों जांच नहीं हो रहा है? तृणमूल का लीडर लोगों को पकड़ो और जेल में भेजो. इतराज नहीं, लेकिन संतों का सरकार आश्रमाइट्स. आप लोग खामोश क्यों हैं? पानामा पेपर्स के बारे में कुछ तो कीजिए कम से कम. तो ये सब चल रहा है सर. तो ये जो काला धन की जो आवाज उठाया गया, डीमोनेटाइजेशन किया गया सिर्फ काला धन को पकड़ने के लिए, ये भी एक चुनावी जुमला है. इसलिए एक पैसा भी काला धन
बरामद नहीं हुआ, नहीं होगा भी, क्योंकि सरकार जानते हैं ये भी मिले हुए हैं, मिली भगत है। सर ये डिमोनेटाइजेशन नोटिफिकेशन जो हुआ है, ये हमारे सीनियर काउंसिल सुप्रीम कोर्ट का, हमारे लीडर मतलब हमारे कानूनी बरादरी का लीडर मनु अभिषेक सिंह जी बैठे हुए हैं, वो शायद मुझे सपोर्ट करेंगे कि ये जो नोटिफिकेशन में बताया गया इट एक्सरसाइज ऑफ पावर्स कॉन्फर्ड अंडर सेक्शन 26 ऑफ सेक्शन 2 ऑफ द आरबीआई एक्ट 1934 गवर्नमेंट ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ सेंट्रल बैंक दैट इज रिजर्व बैंक हैज डिसाइडेड टू डिक्लेयर द 500 रूपी नोट्स एंड 1000 रूपी नोट्स नॉट टू बी लीगल टेंडर्स नोबडी कैन चैलेंज द ऑब्जेक्टिव्स नोबडी कैन चैलेंज The legal way the government has issued the notification, nobody can challenge. Although some people have challenged the Supreme Court. I am not of that. My view is that up to this, if I take on a plain reading of that provision, it is all right. But what exactly happened? What exactly happened? I have a newspaper, sir, the Indian Express, if you kindly permit. I can read only a few lines from the newspaper. It is dated January 10, 2017. It says, inter alia, and I quote only two, three lines, government, this is the report submitted by the RBI to a standing committee of parliament, and it has been reported with quotations. In this newspaper on the front page. Government on 7th November 2016 advised the Reserve Bank that to mitigate the triple problems of counterfeiting, terrorist financing and black money, the Central Board of the Reserve Bank may consider withdrawal of the legal tender status of notes in high denomination. So it was the directive from the government to the Reserve Bank that you should discuss and decide and send the recommendations to the government. But the Act says no. The provisions of the Act says, on the recommendation of the RBI, the government may take the decision. Pahle ghoda rahega, uske piche gaadi rahega. Ghoda ka pahle gaadi nahi rahega. The cart cannot be placed before the horse. Here, the RBI has been subjugated. It has acted on the dictates of the government. And the RBI did not have any planning. RBI did not have any preparations. All on a sudden, it was a bolt from the blue that the government asked the RBI that you send your nomination recommendations. Provisions of the law does not say that. And next day, it was said it was surgical attack on the RBI, surgical attack on the legal framework, surgical attack on the people of this country, and the Supreme Court, Honorable Supreme Court also remarked, observed, it was not a surgical attack, it was carpet bombing, quote unquote, carpet bombing. As a result of which, not only 135 people died for the shock and trauma, but also millions of people, abhi wo jo chalta firta murda hai, workers, informal sector ka, plantation laborer, MSME, chote vyapari, सब बर्बाद हो गए। हिंदुस्तान के जो हमारा बुनियाद है इनफॉर्मल सेक्टर, उस बुनियादी ढांचा को हमने बर्बाद कर दिया। और हम गा रहे हैं गीत
यहाँ संगीत गा रहे हैं हमारे वित्त मंत्री जी बजट में तो डिमोनेटाइजेशन के बारे में मैं और एक बुलेट पॉइंट बोलना चाहता हूँ क्योंकि बनू अभिषेक सिंह जी है उनके सामने बोलने में मुझे उत्साह मिलता है इस बारे में कि एक जो लिमिट सीलिंग लगा दिया गया दैट हमारा बैंक अकाउंट है सबका बैंक अकाउंट है आप पहले बोला इतने इतने राशि आप उठा सकते हैं उससे ज्यादा नहीं उठा सकते फिर धीरे धीरे करते करते अभी 24,000 किस कानून के आधार पर उस नोटिफिकेशन में उस बारे में कोई उल्लेख नहीं है और अगर सरकार कोई कदम उठाते हैं और वो नोटिफिकेशन में बताया जाता है सीलिंग इम्पोज किया जाता है कि ये सरकार को दायित्व तो बनता है कि किस कानून के आधार पर किस कानून के कौन प्रावधान के आधार पर ये सीलिंग इम्पोज किया गया इसको उल्लेख करने पड़ेगा जरूर अगर उल्लेख नहीं करते हैं तो ये स्पीकिंग ऑर्डर नहीं है ये स्पीकिंग नोटिफिकेशन नहीं है और इसलिए ये नॉन स्पीकिंग नोटिफिकेशन इज एक्स फेसी इलीगल अभी वित्त मंत्री जी आ गए वो तो हमारे हिंदुस्तान के और बाहर देशों के बीच माने हुए एक कानूनी हस्ती है मैं जानना चाहता हूं कि किस कानून के आधार पर ये सीलिंग इम्पोज किया गया अगर कोई कानून है तो नोटिफिकेशन में उसको उल्लेख क्यों नहीं किया गया फिर उन्होंने बोला कि ये कानूनी सवाल है दूसरी बात है कि सर परसों क्वेश्चन आवर में हमारे आदरणीय वित्त मंत्री जी ने सभा में बताया दैट नॉट फॉर अ सिंगल डे देयर हैड बीन एनी शॉर्टेज ऑफ कैश सारा हिंदुस्तान चौंक पड़े वित्त मंत्री जी क्या बोल रहे हैं होश में तो है उन्होंने बोला कि एक दिन के लिए भी कोई करेंसी क्रंच नहीं था इसका मतलब बैंकों में सारे पैसा था एटीएम में सारे पैसा था तो फिर क्यों हिंदुस्तान के करोड़ों आदमी को कतार में खड़ा होने पड़ा ये सुन के वो जो 135 आदमी मर गए और कब्र के नीचे सोए हुए हैं वो भी जाग जाएंगे कि क्या बोल रहे हैं वित्त मंत्री जी कि एक दिन के लिए भी करेंसी क्रांच नहीं था बैंकों में सारे पैसा था एटीएम में सारे पैसा था और चिदम्बरम जी आज बता रहे थे साउथ इंडिया में कितने सारे एटीएम में आज भी पैसा नहीं है और डिजिटल बहुत अच्छा डिजिटल हमारा एटीएम खत्म हो गया उस समय हमारा एटीएम का जुबान बंद हो गया लेकिन पेटीएम चालू हो गया और पेटीएम का पीछे अलीबाबा है और अलीबाबा का साथ 40 चोर भी है एटीएम चला गया पेटीएम आ गए कितना पैसा कमाया मैं बोलना नहीं चाहता था लेकिन बोल रहा हूं एक स्टैंडिंग कमेटी में आरबीआई के कोई अधिकारी ने बोला कि हमारे गुड फ्रेंड्स बोल रहे थे कि अगर और पहले डिमोनेटाइजेशन होता तो हमारा और ज्यादा लाभ होता है ही वॉज ऑन रिकॉर्ड सेइंग दैट सो ये अलीबाबा 40 चोर का हिस्सा कब आदमी जाने सबको मालूम पड़ेगा मुझे मालूम नहीं लेकिन जिस दिन मालूम पड़ेगा जिस दिन इस संतों का सरकार का जो चेहरा है असली चेहरा वो सामने आ जाएगा वो जयललिता जी का एक हिंदी फिल्म बना था गुजर गए मैं उनको बहुत श्रद्धा करता हूँ इज्जत धर्मेंद्र हीरो थे बहुत पुरानी एक ही फिल्म किए थे उन्होंने हिंदी फिल्म धर्मेंद्र जी के साथ 1970 में मोहम्मद रफी जी का गाना था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल का संगीत था और क्या मिलिए गाने का दो लाइन था क्या मिलिए इन ऐसे लोगों से जिनकी सूरत छुपी रहे नकली चेहरा सामने आए असली सूरत छुपी रहे ये संतों का सरकार ये
संतों का सरकार के लिए मोहम्मद रफी जी का वो गाना एकदम सही है, बिल्कुल सही है सर। मैं तो आपको स्वीकार करता हूँ, आप संतों का सरकार है, मैं तो आपको दुश्मन नहीं बोल रहा हूँ, मैं तो संत बोल रहा हूँ सर। अभी पैरा 13 में हमें कविता सुनाया वित्त मंत्री जी ने, इस मोड़ पर घबरा के न थम जाइए आप, जो बात नहीं है उसे अपनाइए आप, डरते हैं नहीं आप क्यों चलने से, हम आगे आगे चलते हैं आइए आप। वाह क्या कविता सुनाया वित्त मंत्री जी ने, तो मुझे याद पड़ा एक पुराने शेर का, ये कविता सुनते सुनते, एंड आई सेड आई कोट, वो समझता है कि हर शख्स बदल जाते हैं, उसे लगता है जमाना उसके जैसा है। तो ये कविता ठीक है, शहरी ठीक है, लेकिन सर ये बजट एक सीरियस डॉक्यूमेंट है गवर्नमेंट का। अभी देखिए पैरा 21 में उन्होंने क्या बोला, पैरा 21 में उन्होंने बोला, लास्ट ईयर्स बजट स्पीच I focused on income security of farmers to double their income in 5 years. Last year उन्होंने बोला था, सवाल पैदा होती है एक साल में डबल हुआ क्या है? एक साल में नहीं हुआ, अच्छा 5 साल ना, ठीक है आप मंत्री जी का बात मान लिया मैंने, 5 साल के लिए बोला, ठीक आपने ठीक किया, सुधार दिया मुझे। 2014 का चुनावी जो इश्तेहार इलेक्शन मैनिफेस्टो बीजेपी पार्टी ने निकाले थे उसमें क्या था कि हम अगर सत्ता में आएंगे तो हम किसानों का जो प्रॉफिट हम डबल कर देंगे। तभी 2.5 साल में कितना डबल हुआ, कितना बढ़ा, कुछ तो आंकड़े दीजिए सरकार की तरफ से, कुछ तो स्टैटिस्टिक्स हमको सदन में दीजिए ताकि हम देखें सरकार अच्छा परफॉर्म कर रहा है, और चुनावी जो उन्होंने एश्योरेंस जनता को दिया था वो एश्योरेंस वो पूरी कर रही है सर। सब चुनावी जुमला है, क्या करेंगे सर। पैरा 64-67 हेल्थ के बारे में बताएंगे, लेकिन अच्छा हेल्थ में The Union Budget of 2017-18 shows an increase of 23% in the allocation for health care. I congratulate the Finance Minister for increasing the health allocation to the extent of 23%. but is important. But these figures are quite deceptive when you consider the overall picture. The budgetary increases are shown against the previous year's figures, and when you realize that FM had instituted an unprecedented cut of 13% on the budget allocation for health in 2015-16, it shows the hollowness of these apparent increases. जैसे सेल होता है, स्टॉक क्लियरेंस सेल, सामान का दाम पहले हमने 100 रुपए बढ़ा दिया, फिर मैंने बोला 50% डिस्काउंट, तो इधर ही उल्टा हुआ। इधर 2 साल से हेल्थ का बजट ये घटाते गए और इस बार आके 23% इंक्रीज करके बोल रहे हैं, देखो मैंने 23% इंक्रीज कर दिया। तो ये ऐसा हो रहा है, एडजस्टमेंट ऑफ हेड्स, तपन बाबू बोले हैं तो वो एडजस्टमेंट ऑफ हेड्स है सर। पैरा 83 प्राइवेटाइजेशन ऑफ रेलवे, तपन दा विल बेयर मी, प्राइवेटाइजेशन ऑफ रेलवे, मेट्रो रेल एक्ट विल बी एनएक्टेड व्हिच विल फैसिलिटेट ग्रेटर प्राइवेट पार्टिसिपेशन एंड इन्वेस्टमेंट इन कंस्ट्रक्शन एंड ऑपरेशन। ईस्ट इंडिया कंपनी जब 1861 में जब रेलवे इंट्रोड्यूस किया, उस समय सरकार के पास रेलवे नहीं था। बहुत बार 1934 में शायद 1924 में सरकार ने रेल कंपनी अपनाया,
वो जो बॉम्बे नासिक बॉम्बे से थाने तक रेल चला शुरू हुआ, रेल का जो सिलसिला हमारा देश में, रेल परिसेवा बंगाल में भी, हर हिंदुस्तान में, उस समय सारे प्राइवेट कंपनी थे। तो हमारे सरकार मेट्रो रेल से शुरुआत कर रहे हैं प्राइवेटाइजेशन, बजट तो छीन लिया, प्रभु जी की कृपा से हम लोग वंचित हो गए, अभी जेटली जी का कृपा से हमको चलने पड़ेगा सबको। तो रेलवे अभी प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, मेट्रो से शुरुआत, धीरे धीरे सारे रेल चला जाएगा प्राइवेट के हाथों में। वो ईस्ट इंडिया कंपनी 1861 में जो किया था उसी जगह वो घड़ी को पीछे ले जा रहे हैं। ठीक है, सरकार का रवैया है, जनता सपोर्ट करे या ना करे चुनाव में देखना है। सर पैरा 164 चुनाव में देखे, पहले तो यूपी में देखेंगे, फिर उसके बाद वहां हमारा उम्मीदवार नहीं है लेकिन फिर भी देखेंगे। 164 पैरा 164 राज्य डेमोक्रेसी इलेक्टोरल फंडिंग, हमारा पार्टी तृणमूल कांग्रेस, डॉक्यूमेंटरी एविडेंस है हमारे पास, जब से पैदा हुआ हमारा पार्टी, जब से हम चुनाव में लड़ रहे हैं 20 साल से ज्यादा समय से, हर चुनाव इलेक्शन मैनिफेस्टो में हमारा ये मांग है कि करप्शन को हटाने के लिए सबसे बड़ा कदम होना चाहिए कि पॉलिटिकल पार्टी को स्टेट फंडिंग होना चाहिए चुनाव में। स्टेट फंडिंग हम बोल पहले से हमारा दावी है, अभी उन्होंने क्या किया, स्टेट फंडिंग एंड थ्रू इलेक्शन कमीशन नॉट थ्रू गवर्नमेंट, फंडिंग शुड बी मेड थ्रू द इलेक्शन कमीशन दैट इज द कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी, ये हमारा मांगे है। सरकार ने क्या किया, 20,000 लिमिट था कैश का, उसको 2,000 बना दिया, तो जो लोग 19,000 दिखाता था वो अब 1900 दिखाएगा, 1,900 क्या फर्क पड़ेगा, ज्यादा श्रम देने पड़ेगा, ज्यादा टाइम वेस्ट होगा, जो लोग ये करते हैं वो ज्यादा टाइम देगा। आप बोल रहे हैं कि बॉन्ड, कोई भी बॉन्ड खरीदो उसको आइडेंटिटी देने पड़ेगा, आई कार्ड देने पड़ेगा, उसको उसका आइडेंटिटी क्या है उसको बोलने पड़ेगा, बॉन्ड खरीदने का कौन आएगा आपको बॉन्ड खरीदने के लिए, और अपर लिमिट क्यों नहीं है, कोई अपर लिमिट नहीं है, कैश का तो है लेकिन कैश आउट चेक मिला के फूल मिला के कोई तो अपर लिमिट होना चाहिए कि एक पॉलिटिकल पार्टी इससे ज्यादा डोनेशन नहीं ले सकते, कहां अपर लिमिट है। इसका मतलब यह है जैसे कि बड़े मछली छोटे मछली को खा जाते हैं, ये बड़े पार्टी जो सत्ता में है ये छोटे पार्टी लोगों को खाने का ये इरादा है, ये भी एक जुमला है, ये भी एक जुमला है। सब मद्देनजर रखते हुए कि चुनाव है यूपी में, ये मद्देनजर रखते हुए ये सारे ऐलान बजट में कर दिया गया, नहीं तो हम चाहते हैं कि इस पर नेशनल डिबेट हो, सरकार नेशनल डिबेट इन्वाइट करे, सब पार्टी को बुलाए, पब्लिक से ओपिनियन मांगे कि इलेक्टोरल रिफॉर्म्स कैसे किया जाए, बहुत सारे चीज है, फंडिंग के अलावा और भी चीजें हैं। तो ये मेरा सबमिशन है इस बारे में। सर मैं अभी खत्म करना चाहता हूं, मोदी जी का एक सफर, हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी उनका एक सफर हुआ था 1.5 साल पहले चाइना में, शायद शंघाई में, मुझे याद नहीं है, तो वहां इंडियन डायस्पोरा का एक बहुत बड़ा जो समावेश अरेंज किया गया था, मीटिंग अरेंज किया गया था, तो उन्होंने तो फिर गाना आ जाता है मुझे, क्यों जाने क्यों बार बार हमारे मन में गीत आ जाते हैं, नहीं वो मोदी जी का भाषण सुनते ही ये गीत याद आ जाए। मोदी जी ने वहां भाषण में बोला, दुख भरा दिन बीते रे भैया अब सुख आयो रे, मोदी जी ने ये दोनों लाइन उन्होंने बोला था उनकी भाषण में, तो मुझे लगा कि मैंने ये कहां सुना, मैंने कहीं सुना होगा। हाँ देखिए, एक मदर इंडिया फिल्म का गाना, 70 साल पहले, 57 का फिल्म था, 60 साल पहले, 60 साल पहले फिल्म रिलीज हुआ था, 60 साल बाद हमारा देश के प्रधानमंत्री चीन में जाके
मदर इंडिया का गाना गा रहे हैं, क्या सौभाग्य है हमारे। वो गीत किसने लिखा था, मरहूम शकील अदायूनी जी ने, और वो शरबत किया था मरहूम नौशाद जी ने, और गाया था मोहम्मद रफी, मन्ना डे, शमशाद बेगम, आशा भोसले वगैरह वगैरह, कोरस गा रहा था, कोरस गा रहा था। सर मैं खत्म करने वाला हूँ। तो वो दो लाइन के बाद भी और बहुत कुछ लाइन है जो अहम लाइन जो मोदी जी ने नहीं बोला, उसमें था, पहले तो था, मैंने दोहरा रहा हूँ कि दुख भरे दिन बीते रे भैया, अब सुख आयो रे, रंग जीवन में नया लाओ रे, ठीक है। उसका बात था जो अंतरा थे, उसमें अंतरा में थे, आज तो जी भर नाच रे पागल, आज तो जी भर नाच रे पागल, कल न जाने रे क्या हुए, दुख भरा दिन बीते रे भैया, अब सुख आयो रे। तो प्रधानमंत्री जी को ये लफ्ज मालूम है कि नहीं, मुझे मालूम नहीं, लेकिन मैं सत्ताधारी जो लोग हैं यहाँ बैठे हुए मंत्री जी या सदस्य जिनके साथ मोदी जी का संपर्क बहुत अच्छा है, ये रेनकोट तो ठीक है, उनका विचार है, लेकिन मदर इंडिया का इस गाने का जो गाना उन्होंने शुरुआत किया था चाइना में, वो अंतरा भी उनको थोड़ा सुना दीजिए, आज तो जी भर नाच रहे पागल, कल न जाने रे क्या हुए, दुख भरा दिन बीते रे भैया, अब सुख आयो रे। ओके, थैंक यू श्री सुखेंद्र सागर रॉय। नाउ श्री